कौन है बाहुबली? जनता बली के सामने बाहुबली होती है। जनता का बल जिसके साथ हो वही डेमोक्रेसी में मजबूत होता है। वहां तो लालू जी खुद लड़ रहे थे चुनाव। हाँ, लालू जी लड़ रहे थे बेचारे, बिहार में कहीं नहीं गए। इतना प्रेम था दानापुर के उनके प्रत्याशी से। 40-50 वो केस वांटेड जेल में, उसके लिए प्रचार में गए, चर्चा कर रहे हैं लोग। हाँ तो रामकृपाल यादव को हराना था ना उनको। मुझे नहीं मालूम था, मगर टारगेट तो हम ही होंगे। मगर जनता ने निराश कर दिया उनको, बहुत निराश किया, भारी वोट से हार गए।